दोस्तों तो इस गर्म तेल में अंडों को डालकर इसे अच्छे से फ्राई करके अलग एक बर्तन में रख देते हैं और फिर से एक कढ़ाई में पानी डालकर उसमें इन सारे नूडल को डालकर उबाल लेते हैं और हमारे नूडल तैयार हैं। तो फिर से कढ़ाई में तेल डालकर लहसुन प्याज और सब्जियों को डालकर ऊपर से तेल सॉस नमक और मसाले को डालकर नूडल और अंडे को भी डालकर मिक्स करके अच्छे से पका लेते हैं। और जब तक यह पक रहा है आप बोनस क्लिप देखिए। तुम दारू पीते हो, तुमने शादी से पहले क्यों नहीं बताया? तो कौन पीती है तूने बताया? हमारा नूडल अंडा फ्राई तैयार है। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं।